हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल टेक्निकल असीर। दोस्तों, ये मेरे पास ओप्पो का ये 83 फ़ोन है, जिसमें कस्टमर ने बोला है कि चार्जिंग होती है इसमें, बट स्टोर नहीं होती है। चार्जिंग होती रहती है, तो आपको चेक करके दिखाते हैं कि चार्जिंग तो हो रही है इसमें। तो फ्रेंड्स, हम आपको चेक करके दिखाते हैं। तो हमने चार्जर लगा दिया इसमें। तो फ्रेंड्स, चार्जिंग हो रही है, बट स्टोर नहीं हो रही है इसमें चार्जिंग। तो फ्रेंड्स, ये प्रॉब्लम है इसमें कि चार्जिंग इसमें स्टोर नहीं हो रही है। तो हमको इसको सही करना है, तो इसको सही करेंगे, आपको बताएंगे कि आपको क्या करना होता है सबसे पहले, जिससे आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो चलिए अब इसको ओपन कर लेते हैं। तो फ्रेंड देख लीजिए, हमने इसको ओपन कर लिया है और इसको इस तरीके से हटा लेंगे यहाँ से। तो देख लीजिए, हमने हटा लिया इसको। तो फिर क्या करेंगे, आप पेच लगे हुए हैं, इसको पहले ओपन कर लेंगे यहाँ से। तो चलिए इसको ओपन कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ स्क्रू लगे थे, हमने इसको खोल लिए। अब इसको यहाँ से हटा लेंगे इस तरीके से। तो फ्रेंड देख लीजिए, चार्जिंग कनेक्टर लगा है ये, जो पट्टे पे लगा हुआ है। तो फ्रेंड्स, क्या करना होता है कि अगर ऐसी कोई प्रॉब्लम आती है कि चार्जिंग स्टोर नहीं हो रही है, आप चार्जिंग लगा रहे हैं, चार्जिंग स्टोर नहीं हो रही है, तो उसको क्या करेंगे, सबसे पहले तो हमें कनेक्टर देख लीजिए। इसका कनेक्टर हमें लग रहा है कि कनेक्टर इसका दिक्कत है। तो फ्रेंड देख लीजिए, कनेक्टर में काफ़ी कार्बन टाइप का है। चलिए पहले इसको चेंज करेंगे हम, उसके बाद देखते हैं चार्जिंग बढ़ रही है। तो पहले इसको चेंज करते हैं। तो चलिए पट्टा यहाँ से हटा लेते हैं, इसका निकाल लेते हैं इसको। तो फ्रेंड्स, क्या करेंगे, इसको यहाँ से हमें हटाना होगा। तो ये देख लीजिए, यहाँ पर पट्टा लगा हुआ है, इसको हटा लेंगे ऐसे। हमें पट्टा निकालना होगा, तो उसके लिए बैटरी हटाना होगी हमें। देख लीजिए, बैटरी यहाँ से हटा लेंगे। पहले यहाँ से बैटरी का कनेक्शन हटा लेंगे यहाँ से। तो बैटरी हटा लेंगे। तो फ्रेंड्स, बैटरी हटा ली हमने। तो देख लीजिए, ये चेक लगा हुआ है यहाँ से। तो फ्रेंड्स देख लीजिए, यहाँ लगा हुआ है ये पट्टा। तो इसको हटा लेंगे यहाँ से इस तरीके से। अब यहाँ ये चिपका हुआ है, इसको हटा लेंगे थोड़ा आराम से, क्योंकि काफ़ी नाजुक होता है ये। तो फ्रेंड देख लीजिए, मैंने चिपका था, इसको हटा दिया है। अब इसको इस तरीके से निकाल लेंगे यहाँ से। काफ़ी आराम से निकालेंगे, काफ़ी नाजुक होता है ये। तो फ्रेंड देख लीजिए, हमने इसको निकाल लिया है। अब इसको अलग रख लेंगे। अब देख लीजिए, ये पट्टे पे लगा हुआ है कनेक्टर, इसको आराम से निकालना होगा हमें। तो चलिए SMD से इसको निकाल लेते हैं। अब जब तो फ्रेंड SMD हमने ऑन कर ली है, इससे इसको निकालेंगे। तो फ्रेंड देख लीजिए, ये बिल्कुल कनेक्टर निकल गया है, बिल्कुल साफ। तो इसी तरीके से कनेक्टर निकालेंगे आप। तो इसको लगाते हैं, तो वो भी बताते हैं आपको कैसे लगाएंगे। तो फ्रेंड देख लीजिए, ये कनेक्टर है जो मार्केट में आपको आराम से मिल जाता है। तो ये इसमें लगाना है। तो चलिए इसको लगा देते हैं। तो इसको निकाल लेंगे पहले। तो फ्रेंड्स, ये देख लीजिए, आप कनेक्टर दिखाते हैं, जो हमने कनेक्टर निकाला था वही लगाना है इसको। तो चलिए इसको लगा। तो फ्रेंड देख लीजिए, हमने इसको इसी तरीके से आपको सेट कर लेना थोड़ा सा। और यहाँ पे आपको शोल्डर वायर लेके इसको यहाँ से सोल्ड कर देना है। अभी आपको दिखाएंगे पूरा कि हमने कैसे सोल्ड किया इसको। तो फ्रेंड देख लीजिए, हमने इसको अभी रोक दिया है। अब यहाँ से ये पॉइंट है इसके, हमें इसको सोल्ड करना है और फिर उसी तरीके से इसको लगा देंगे। तो इस पॉइंट को सोल्ड कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, अब हम इसको लगा देंगे, क्योंकि कनेक्टर हमने लगा लिया है। तो फ्रेंड देख लीजिए, हमने पट्टे को लगा दिया है उसी तरीके से जिस तरीके से पहले लगा था। अब इसको बैटरी को लगा देंगे। तो फ्रेंड देख लीजिए, बैटरी लगा देते हैं इसमें। तो फ्रेंड बैटरी लगा दी हमने। अब इसमें चेक करेंगे, चार्जिंग कनेक्टर जो हमने लगाया है चार्जिंग हो रही है उससे। तो चलिए चेक कर लेते हैं उसको। तो फ्रेंड चार्जर लगा देंगे इसमें, इसको चेक कर लेते हैं। तो फ्रेंड चार्जिंग होने लगी इसमें। अब चार्जिंग इसमें स्टोर भी होगी, क्योंकि इसका कनेक्टर प्रॉब्लम था, इसलिए चार्जिंग स्टोर नहीं हो रही थी। तो फ्रेंड्स, आप इस तरीके से अपने फ़ोन को बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लें, क्योंकि ऐसे ही वीडियो मैं आपके लिए लाता रहता हूँ। तो चलिए मिलते हैं।